दाऊद इब्राहिमशी संबंधित नाही पण मी भारतीय जनता पक्षाबरोबर गेलो नाही किंवा मी पक्षांतर केलं नाही त्याच्यामुळे आमची प्रॉपर्टी जप्त केली खोट्या प्रकरणात जर मला माझी प्रॉपर्टी सोडून घ्यायची असेल राहतं घर म्हणतो मी तो पुरा व्यवहार लिगल है मुझे मोदी मोदी करना पड़ेगा बीजेपी में जाना पड़ेगा लेकिन मैं नहीं जाऊंगा इसीलिए तो सभी ने पार्टी छोड़ी ना अब ईडी की ये प्रतिष्ठा का सवाल है मैं जो कहता हूं ना ईडी सीबीआई ये बीजेपी की एक्सटेंडेड ब्रांच है अब प्रफुल्ल पटेल को मंत्री बनना है उससे पहले ये नरेंद्र मोदी अमित शाह जी ने इकबाल मिर्ची की प्रॉपर्टी प्रफुल भाई को वापस दे दी मुझे आनंद है यही नियम यही कानून अगर और लोगों को भी लगाते हैं और जिसके ऊपर इसी अन्याय तरीके से जब्ती की कार्रवाई की है दबाव की कार्रवाई की है उनको भी यही न्याय मिलना चाहिए ना सिर्फ प्रफुल्ल भाई पटेल क्यों प्रफुल्ल भाई पटेल के साथ हमारा कोई व्यक्तिगत नहीं है दुश्मन लेकिन सबको एक न्याय लगाइए ना कानून एक है ना ईडी सबके लिए है ना तो ये ईडी के प्रतिष्ठा ईडी की क्रेडिबिलिटी उसके ऊपर ये सवाल हो हम कानूनी लड़ाई लड़ेंगे हमारी कोई प्रॉपर्टी नहीं है फिर भी ईडी ने जिस घर में हम रहते हैं और गांव में दस गुंठा जमीन को जब्त कर ली क्या ये मनी लॉन्ड्रिंग के पैसे है यही कानून यही मुकदमा प्रफुल्ल भाई पटेल पर चला था अजित पवार पर चला था जो शिंदे के साथ लोग गए उनके पास भी साथ ही चला लेकिन सबकी प्रॉपर्टी आप रिलीज कर दी और जो आपके राज के विरोधी है उनको आपने आपकी उनकी प्रॉपर्टी अभी भी जब्त की ठीक है ठीक है हम डरते नहीं है हम डरते नहीं है हमारे कपड़े भी ले लो जब्त कर लो फिर भी हम, हम हमारे पार्टी के साथ और महाराष्ट्र के साथ बेईमानी नहीं करेंगे देश के साथ बेईमानी नहीं करेंगे तो चंडीगढ़ में जिस तरह से कंगना रनावत के साथ हुआ एक कांस्टेबल ने मार रहा उनको सीसा कुछ लोग खोट देते हैं कुछ लोग थप्पड़ देते हैं मुझे मालूम नहीं क्या हुआ है मुझे मालूम नहीं एक्चुअल क्या हुआ है मैं देखूंगा और बात करूंगा किसानों के तो आंदोलन था उसको लेके कहा था कि 100-100 रुपए में किसान वहां बैठे हैं तो कांस्टेबल ने कहा वहां मेरी माँ भी गई थी ताकि बैठी थी और आपने इस तरह से अगर वो कांस्टेबल ने कहा है कि उनकी माँ बैठी थी तो ये सच है और माँ किसान आंदोलन में अगर उसमें शामिल थी और उसके उस माँ के बारे में कोई गलत कहता है तो डेफिनेटली लोगों को एक मन में चिड़ आती है संताप आता है क्रोध आता है लेकिन अगर मोदी जी कहते कानून का राज है तो कानून हाथ में नहीं लेना चाहिए एक कांस्टेबल ने कानून लिया है अपनी मां के लिए भारत माता भी माँ है उसकी और जो किसान आंदोलन पर बैठे थे वो भारत माता के पुत्र थे या कन्या तो किसी ने भारत माता का अपमान किया है और किसी को गुस्सा आया भारत माता का अपमान किया मुझे लगता है उस बारे में सोचना चाहिए मुझे कंगना के बारे में हमदर्दी है वो अभी सांसद है सांसद के ऊपर इस सरकार से हाथ नहीं उठाना चाहिए लेकिन किसानों का सम्मान इस देश में होना चाहिए किसान की कन्या हो किसान के पुत्र हो चाहे कोई भी हो लेकिन लोगों के मन में कितना गुस्सा अभी भी है ये समझ लेना चाहिए जैसे कि मुंबई में कंगना ने मुंबई को पाकिस्तान कहा तो लोगों का गुस्सा था तो गुस्सा आने का अधिकार सिर्फ आपको नहीं है हमको भी है ना

चंद्रा बाबू यानी नीतीश कुमार नीतीश बाबू तो सबके हैं और चंद्रा बाबू भी सबके हैं? आज आपके हैं, कल हमारे होंगे अब देखो आज ही अग्नि अग्निवर अग्निवीर को विरोध किया है केसी त्यागी जी ने जेडीयू ने मोदी जो जो बातें लाना चाहते थे चुनाव प्रचार में नीतीश बाबू तो सबके हैं और चंद्रा बाबू भी सबके हैं ना आज आपके है कल हमारे होंगे अब देखो आज ही अगनी और अग्निवीर को विरोध किया है केसी त्यागी जी ने जे ने में मोदी जो जो बातें लाना चाहते थे चुनाव प्रचार में सभी चाहे हमारे नागरिक कानून हो या सबको विरोध किया है पहले लोग राम मंदिर को भी विरोध करेंगे चंद्रा बाबू तो मोदी जी कह रहे थे ना प्रचार में अगर कांग्रेस और हम लोग सत्ता में आए तो मुसलमानों को रिजर्वेशन देंगे चंद्रा बाबू तो मुसलमानों के रिजर्वेशन के हक में है तो आप क्या करो ऐसे बहुत से मुद्दे हैं इस पर अभी चर्चा होने बाकी है मैं बार बार कहता हूं सरकार बनाने का पहला अधिकार ये लोगों का है मोदी जी के पास बहुमत नहीं है भारतीय जनता पार्टी के पास बहुमत नहीं है भारतीय जनता मोदी जी कहते थे मैं भारत कांग्रेस मुक्त भारत करूंगा लेकिन हम सभी ने मिलकर बहुमत मुक्त बीजेपी को बनाया बहुमत मुक्त भाजपा कांग्रेस मुक्त भारत नहीं बहुमत मुक्त बीजेपी ये हो गया है करके दिखाया है फिर भी आप सरकार बनाने जा रहे हो ये एक लोकतंत्र की वेमे ग्रीमान बिंदे कि शिंदे गटाला परदेश चार हाईकमिशनर पे देना स्विटर्लैंड इंग्लैंड अमेरिका इकडे जे हाय कमिशनर नेमणार आहेत ते शिंदे गटाचेच नेमणार आहेत बरं लग्जम्बर्ग त्यांनी मागितलेत आम्हाला चार हाय कमिशनर द्या म्हणून अजून काय काय मागणार मला माहीत नाही युनोमध्ये मेंबरशिप पण मागतील चोऱ्या करून निवडून आलेले लोक आहेत चोरलेला पक्ष चोरलेलं चिन्ह चोरलेले विजय अमोल कृतिकारांसारखे हा आता बा उरलेले चार पाच खासदार आहेत त्यांना कुठेतरी हाय कमिशनर वगैरे असे पाठवतील कॅनडा आर हुशार लोक आहेत ना हे फार हुशार लोक आहेत उच्च शिक्षित लोक आहेत हा त्याच्यामुळे काही दिवसांनी शिंदे गटाचे दोन तीन लोक हे हाय कमिशनर म्हणून त्यांची नेमणूक झाली आहेत अमित हा त्यांच्या पक्षांचा अंतर्गत महाराष्ट्रातून कोणी जाऊन त्यांच्या पक्षाच्या नेत्यांना भेटावं त्याच्यावरती आम्ही कसं काय बोलणार ना त्यांच्या पक्षाच्या घडामोडी दिल्लीत सुरू आहे महाराष्ट्रात घडामोडी सुरू आहे महाराष्ट्रात भारतीय जनता पक्षाचा दारुण पराभव झालेला आहे आता जिथे पराभव झाला त्या पक्षाच्या नेतृत्वाला दिल्लीत बोलवलं जातं त्यांचा हायकमांड दिल्लीत आहे आता आमच्याकडे सुद्धा महाराष्ट्रात जिथे जिथे पराभव झाला त्याची आम्ही मीमांसा करणारच माननीय उद्धव ठाकरे यांच्या नेतृत्वाखाली आम्ही सगळे नेते त्या पराभवाचं चिंतन करणार तसं भारतीय जनता पक्ष महाराष्ट्र आणि उत्तर प्रदेश मधल्या दारुण पराभवाचं चिंतन करायला करणार की महाराष्ट्रात आपण काय करायला गेलो आणि झालं काय याच्यावरती चिंतन होईलच आणि पराभवाला जबाबदार कोण त्याच्यावर चर्चा कर तुला त्यांच्या पक्षाचा अंतर्गत विषय महाविकास आघाडीमध्ये जे यश मिळाले त्यात काँग्रेसला यश मिळाले जास्त आणि त्यामुळे आता विधानसभा मी असं म्हणतो असं कोणी म्हणत असेल तर ती मूर्खत आहे आम्ही सगळ्यांनी महाविकास आघाडी म्हणून काम केलं कोणाच्या जागा जास्त येतील कमी येतील हा विचार आम्ही कधीच केला नाही आम्हाला इंडिया आघाडीला जास्तीत जास्त जागा महाराष्ट्रातून मिळवून द्यायचं आहे हा या ध्येयानं उद्देशानं आणि जिद्दीनं शिवसैनिकांनी का सर्वत्र काम केलं तसे आमच्या सूचना आणि आदेश होते आम्ही सगळे काँग्रेस असेल राष्ट्रवादी असेल शिवसेना असेल मोठा भाऊ काँग्रेस असेल इथे कोणी लहान आणि मोठा भाऊ नाहीये हा विषय एकदा भारतीय जनता पक्षानं काढला होता हा विषय एकदा बीजेपीने आमच्या बाबतीत काढला होता बरं ते का तेव्हा त्याला आम्ही जे उत्तर दिलंय प्रत्येकाचं डीएनए चेक करावं लागेल बायोलॉजिकली आधी जन्माला आलं म्हणत होता प्रश्न प्रश्न तो नाही महाराष्ट्रामध्ये शिवसेनाच राहील महाराष्ट्र महाराष्ट्रात शिवसेना एक महत्वाचा पक्ष आहे तो राहील आम्ही अत्यंत संघर्ष आणि संकटातून हा पक्ष परत निर्माण केला उभा केला आणि जागा लढवल्या समोर तसं संकट नव्हतं त्यांचं चिन्ह त्यांचा पक्ष हा तेथेच होता आम्ही सगळ्यांनी महाराष्ट्रामध्ये प्रत्येकाला एकमेकांना मदत केलेली आहे नाना पटोलेनी आणि काँग्रेसने शिवसेनेच्या प्रचारासाठी रान उठवलं शरद पवार साहेबांनी शिवसेना आणि काँग्रेससाठी प्रचार केला उद्धव ठाकरे आम्ही सगळ्यांनी काँग्रेस राष्ट्रवादीसाठी प्रचार केला म्हणून हे एकत्रित सामुदायिक यश मिळू शकलं आणि विधानसभेला सुद्धा याच पद्धतीनं आम्ही एकशे ऐंशी ते एकशे पंच्याऐंशी जागा जिंकू बसू द्या ना आम्हाला अजून त्यांचं आम्हाला महाराष्ट्रामध्ये जेवढ्या जागा, जागा आहेत तो जिंकेल त्याची जागा आहे आमचं धोरण आहे की ने दे देकर महाराष्ट्र को जीता है तो मोदी जी ने क्या किया मोदी जी तो झूठों के सरदार है ना और आप उनके छोटे सरदार हो भाई एक बड़ा राजन एक छोटा राजन तो इस देश में झूठ की राजनीति करने की नींव किसने रखी नरेंद्र मोदी और अमित शाह ने रखी है तो आप हमको क्या झूठ की बात बताते हो आप बताइए क्या है काम तो कर रहे हैं राहुल गांधी शेयर मार्केट जिस तरीके से देखिये अमित शाह जी अमित शाह जी का असली जो काम है व्यवहार और व्यापार धंधा बिजनेस जो होता है ना ऐसे हम पत्रकार है कोई डॉक्टर होता है कोई इंजीनियर होता है राजनीति में <coughs> मोदी जी चाय बेचते थे चाय वाला है बाला साहेब ठाकरे कार्टूनिस्ट थे तो अगर किसी ने बहुत बार पूछा है अमित शाह जी को कि आप क्या आपका व्यवसाय क्या था तो बोला मैं शेयर मार्केट में काम करता और स्टॉक मार्केट की अच्छी जानकारी और मी अच्छा पैसे साठी प्रचार केला उद्धव ठाकरे आम्ही सगळ्यांनी काँग्रेस राष्ट्रवादीसाठी प्रचार केला म्हणून हे एकत्रित सामुदायिक यश मिळू शकलं आणि विधानसभेला सुद्धा याच पद्धतीनं आम्ही एकशे ऐंशी ते एकशे पंच्याऐंशी जागा जिंकू जागा कोणाला बसू द्या ना आम्हाला अजून त्यांचं सरकार बनायचं आहे आम्हाला बसू द्या ना महाराष्ट्रामध्ये जेवढ्या जागा आहेत ये बोला जा रहा है कांग्रेस ने झूठे प्रोमिस देकर महाराष्ट्र को जीता है तो मोदी जी ने क्या किया मोदी जी तो झूठों के सरदार है ना और आप उनके छोटे सरदार हो भाई एक बड़ा राजन एक छोटा राजन तो इस देश में झूठ की राजनीति करने की नींव किसने रखी नरेंद्र मोदी और अमित शाह ने रखी है तो आप हमको क्या सर झूठ की बात बताते हो आप बताइए क्या है सर तो जेपीसी की कर रहे हैं राहुल गांधी शेयर मार्केट जिस तरीके से देखिए अमित शाह जी अमित शाह जी का असली जो तो काम है व्यवहार और व्यापार धंधा बिजनेस जो होता है ना ऐसे हम पत्रकार है कोई डॉक्टर होता है कोई इंजीनियर होता है राजनीति में मोदी जी चाय बेचते थे चाय वाला है बाड़ा साहेब ठकरे कार्टूनिस्ट थे तो अगर किसी ने बहुत बार पूछा है अमित शाह जी को कि आप क्या आपका व्यवसाय क्या था तो बोला मैं शेयर मार्केट में काम करता था और मुझे स्टॉक मार्केट की अच्छी जानकारी थी और मैं अच्छा पैसे भी कमाता था ये अमित शाह ने बार बार कहा है तो गृहमंत्री होने के बाद भी अमित शाह जी शेयर मार्केट ही चलाते रहे हैं और हमेशा पैसे बनाते रहे हैं उनके दोस्तों के लिए और कल भी जो हुआ है तीस लाख करोड़ का जो राहुल गांधी जी ने कहा है तीस लाख करोड़ का कल घोटाला हुआ है शेयर मार्केट में पैसा किसके लिए था कौन कंट्रोल कर रहा था उसका जवाब अमित शाह साहब ने देना चाहिए वो गृह मंत्री और वो खुद शेयर बाजार का उनका पुराना नाता है तो ये उनकी जिम्मेदारी चलिए थैंक यू वेरी मच से पूछा गया कि अजीत पवार गुट के गल उनके टच में है तो उन्होंने कहा कि मेरा फोन का इस्तेमाल ज्यादा हो गया है कौन आ रहे हैं लेकिन सही टाइम पे बताया जाएगा शिवसेना आपके से भी कुछ में टे आपको सब पता चलेगा धीरे धीरे सब कुछ सामने आ जाएगा कौन किसके टच में है और कौन अनटचेबल है देखिए अभिषेक बैनर्जी और दरिक ओब्राम जी तृणमूल कांग्रेस के वरिष्ठ नेता है वो आए थे ममता जी ने उन्हें खास भेजा था उद्योग जी से मिलने के लिए जरूर बातचीत हुई है आपके नेताओं से भी बातचीत कल हुई है और भी इंडिया ग्रुप के जो हमारे सदस्य हैं उनसे बातचीत हुई है अब बातचीत चलती रहेगी और जरूर उसमें आपको कुछ ना कुछ कल दिखाएगा